we studied about the circulatory systems, double circulation. What is double circulation, anyone? Can anyone please tell me what is double circulation? Or koi without reading it from the notebook. Anybody who has understood this topic, what is double circulation? Yes. Yes. Very nice. And back to the lungs. Anna? Very good. Yes, that is double circulation. In short, if we need to define double circulation, we say when the blood passes twice from the heart to complete one circulation, we say it is double circulation. ठीक है, very good. अब यहाँ पे हमने कल जो डायग्राम बनाया था उसी में थोड़ा सा एडिशन आपने करना है. दैट इज द नेम्स ऑफ द ब्लड वेसल्स. ठीक है, द नेम्स ऑफ द ब्लड वेसल्स वर लेफ्ट. नाउ यू विल बी कंटिन्यूइंग इन द सेम डायग्राम एंड दैट इज फॉर डबल सर्कुलेशन. यू विल बी कंटिन्यूइंग इन द सेम डायग्राम. आई एम मेकिंग अ बिट हाइपोथेटिकल नाउ. ओके, आई एम मेकिंग इट ओनली विद अ सिंगल लाइन. तो आप लोग जो है इसको थोड़ा सा सिर्फ लेबलिंग हमारा जो है वो रह गया था, दैट इज ऑफ द टू साइड्स. ठीक है, ब्लड वेसल्स की लेबलिंग रह गई थी, वो आपने कंप्लीट करनी है. सो दिस वे वी मेड द हार्ट, दैट इज द फोर चैम्बर्ड हार्ट, राइट? ओके, हैविंग द वेल्व्स इन बिटवीन. ये जो बीच में मैंने ओपनिंग गेट्स बनाए हैं इनको वेल्व्स बोलते हैं. ठीक है, ये वेल्व्स हैं. आपको डिटेल डायग्राम हम बनवाएंगे अभी. आफ्टर दिस, हाँ जी, प्लीज होल्ड ऑन. सो दिस इज द हार्ट स्ट्रक्चर. ठीक है, कल वाला ही डायग्राम, उसी में मैं कंटिन्यू कर रही हूँ. देयर वर लंग्स on the tip above this and the body tissues just at the below, or the body organ bhi likh sakte hain, body tissues bhi likh sakte hain, as it is easy for you, convenient for you. Done. Kal maine diagrammatic banaya tha, aap ye likhne wala kaam abhi banana nahi hai dobara. You only continue with the same diagram. Okay, the same diagram which you have drawn it yesterday also. Okay, so this is the blood vessel that is bringing the blood from the lungs towards the upper chamber of the left side, hai na? That blood vessel is called as pulmonary vein. Kal wale diagram mein isko add karo ye names ko. This is the pulmonary vein which brings the oxygen rich blood from the lungs to the upper chamber of the heart. Continue in the same diagram. Continue it in the same diagram. Label here pulmonary veins. हाँ जी, यहाँ पे लिखो pulmonary vein. Show me this notebook. हाँ जी, ये देखो बेटा, कल आपने जो डायग्राम बनाया था, this was the diagram. हाँ जी, is it clear? One second. हाँ जी, is this clear? So इस डायग्राम में आपने pulmonary vein यहाँ लिखना है इस ब्लड वेसल के साथ. ठीक है, यहाँ पे हमने लिखना है pulmonary artery. राइट, ये चार ब्लड वेसल्स हैं, थर्ड ब्लड वेसल एंड द फोर्थ ब्लड वेसल. ठीक है, तो मैं वहीं पे लेबलिंग कर रही हूँ. दिस इज फर्स्ट ब्लड वेसल, सेकंड, थर्ड एंड द फोर्थ. ओके, सो दिस आई एम गोइंग टू लेबल हियर आल्सो, एज सच यू विल बी आल्सो लेबलिंग. सो दिस इज द पल्मोनरी वेन व्हिच इज ब्रिंगिंग द ऑक्सीजनेटेड ब्लड टुवर्ड्स द अपर लेफ्ट चैम्बर ऑफ द हार्ट. गेटिंग डन. After this, the blood passes in from the ventricle, it moves out, okay, from the lower chamber, and then it goes into the body tissues or the body organs. ऐसे किया था ना हमने कल. So the blood vessel which is carrying it towards the body organs from the heart, that blood vessel is called as aorta. What do we pronounce this? Aorta. Okay, this is called as aorta. Getting in the same very diagram you label these things that you have drawn yesterday. Now the next is from the body tissues, what type of the blood is going out? Carbon dioxide, right? Where it will go? On the upper or the lower chamber on the right? Where this blood will pass? Upper chamber. Upper has always to receive, lower has always to give. Okay, so this is
ये हमारे पास जो ब्लड है दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड नाउ पासिस आउट फ्रॉम बॉडी ऑर्गन्स एंड गोज टू द अपर चैम्बर ऑफ द हार्ट एंड द ब्लड वेसल दैट विच टेक्स इट इज कॉल्ड एज वेना कावा. What is that blood vessel? Vena cava. Arrows means ki blood ki direction ye hai. ठीक है, the blood is moving in this direction. ये वाला, ये upper chamber से lower chamber की तरफ आ रहा है. ठीक है, हाँ जी, clear, done till this, okay. Next again, the heart के अंदर जब ये blood जो है वो आगे pass on हो जाएगा from the upper chamber to lower chamber. And from the lower chamber back again to the lungs. ठीक है, अब ये वापस फिर से lungs की तरफ जाएगा. And the blood vessel that which is going to carry it, that is called as pulmonary artery. This is pulmonary artery. Getting? So the four major blood vessels that which are involved in this circulation, the blood vessels names can be asked to you people. That what is the blood vessel which carries the oxygenated blood, that is the oxygen rich blood or the oxygenated blood from the lungs to the heart? Pulmonary vein. Name a blood vessel that carries the deoxygenated blood from body tissues to the heart. Listen, vena cava. Very nice. That is from body tissues to the heart. It is vena cava. So one word questions these are. Okay. Similarly, name the Anji. ये आयोटा, हाँ जी. देन नेम द ब्लड वेसल दैट विच इज कैरिंग द डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड अवे फ्रॉम द हार्ट. पल्मोनरी आर्टरी. वेरी नाइस. दिस इज द डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड है ना. सो दैट इज पल्मोनरी आर्टरी विच इज गोइंग इट अवे फ्रॉम द हार्ट टुवर्ड्स द लंग्स. ठीक है, तो आपको पहले तो पता होना चाहिए कहां से और कहां पर पहुंच रहा है एंड थ्रू विच ब्लड वेसल विच इज इन्वॉल्व. गेटिंग डन? ओके, सो दिस इज द डबल सर्कुलेशन. गेटिंग? सो ये है हमारे पास डबल सर्कुलेशन. क्योंकि हमारे हार्ट के लेफ्ट और राइट साइड में मिक्सिंग नहीं होने दे रहा है ब्लड की, इसीलिए हमें ये सारी जो डबल सर्कुलेशन है वो पॉसिबल हो पाई. हमारी हार्ट के अंदर एक मिडल में पूरा प्रॉपर वॉल लगा है जिसका नाम है सेप्टम. मैं आगे लेवल करवाऊंगी. तो ये पूरे हार्ट के अंदर एक पूरा वॉल लगा है, ये पूरे दोनों साइड्स को अलग रखता है. नो मिक्सिंग. सेप्टम में आगे करवाऊंगी. ठीक है, सो दिस इज नो मिक्सिंग ऑफ द ऑक्सीजनेटेड एंड डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड टेक्स प्लेस बिकॉज ऑफ सेप्टम. ठीक है, ये जो बीच में वॉल है इसकी वजह से पूरी लेफ्ट साइड पूरी राइट साइड से डिफरेंट है, मतलब अलग है, सेपरेटेड है. ठीक है, गेटिंग? हाँ जी, ऑल सेट. Shall we proceed? Any confusions in double circulation? Anyone? Online students? Any doubt? Any confusion? Online students? Okay, done. So coming to the next. Next is the diagram for the structure of human heart. So you all start up with a new page. And G. Easy hai. Very nice. हाँ जी, साइलेंट साइलेंट साइलेंट. लिसन, व्हेन यू विल बी ड्रॉइंग दिस डायग्राम यू नीड नियरली हाफ अ पेज. ओके, नियरली हाफ अ पेज. यस, ओके. इफ यू हैव जस्ट अ स्मॉल लेंथ लेफ्ट, हाफ अ पेज और अ फुल पेज, हाफ अ पेज नियरली. ओके, मोर देन दैट इज ओके बट नॉट लेस देन दैट. साइलेंट. Structure of human heart. Now we have to start with the structure of human heart. For this, first of all, we are going to draw some imaginary sort of lines that we will be erasing it afterwards. You know our heart is tilted. You know that our heart is not straight in the body. ठीक है, हमारा heart जो है ना हल्का सा ऐसा tilted होता है. लेफ्ट साइड पे ज्यादा उसका जो टिप है वो लेफ्ट साइड पे होता है, जिसकी वजह से हमें फील होता है एज इट इज बीटिंग ऑन द लेफ्ट साइड. ठीक है, द हार्ट इज नॉट प्रेजेंट स्ट्रेट इन अवर बॉडी, इट इज टिल्टेड. ठीक है, सो जब आपने भी डायग्राम बनाना है यू हैव टू टिल्ट इट अ बिट. थोड़ा टिल्ट करना है, बिल्कुल ही नहीं लटा देना उसको, थोड़ा सा टिल्ट करना है. ओके, सो जस्ट मेक अ वेरी लाइट लाइन
बेटा सुनते जाओ साथ साथ में, डू नॉट मिस इवन अ सिंगल पॉइंट प्लीज. आपने बिल्कुल हल्की सी लाइन मारनी है क्योंकि इसको हमने बाद में इरेज करना है, ठीक है. ऐसे ही अब इस लाइन के थ्री पार्ट्स इमेजिन करो, जस्ट इमेजिन थ्री पार्ट्स एंड ड्रॉ अनदर ऑब्लिक लाइन लाइक दिस ऑन द वन थर्ड टू थर्ड एंड थ्री थर्ड, है ना, दैट इज वन होल, राइट. वन थर्ड पोर्शन पे इसको एक और लाइन बना दो, डन. दीज टू लाइन्स यू विल बी रेजिंग आफ्टरवर्ड्स, ठीक है, ये सिर्फ स्टार्ट करने के लिए. तो लाइट लाइट बनानी है बिल्कुल, ठीक है. जितनी लाइन इधर है उतनी ही इधर बनानी है, बड़ी छोटी नहीं, जितनी इधर है उतनी इधर. हाँ जी, डन टिल दिस. नाउ आफ्टर दिस यू विल बी प्रोसीडिंग विद द अपर चैम्बर. जो हमने कहा ना चार चैम्बर्स हैं, तो पहला चैम्बर हमारा ऐसे बनेगा और साथ ही इसमें वेल्व जो है वो आपने इस लाइन को क्रॉस करते ही वेल्व प्रोड्यूस कर देंगे, ठीक है. दिस इज वन चैम्बर, ये बॉक्स बन गया ना जो आपने अभी बनाया था हार्ट में बॉक्स, ठीक है. दिस इज द अपर राइट चैम्बर ऑफ द हार्ट, ठीक है. यू विल बी मेकिंग इट विद फ्री हैंड, डोंट यूज एनी स्केल. दीज आर हैविंग द राउंडेड एजेस लाइक दिस, राउंडेड एज है इसका, ठीक है. स्ट्रेट रेक्टेंगल नहीं बना देना, स्केल नहीं यूज करना किसी ने, फ्री हैंड ड्रॉइंग करिए, ठीक है. डू द फ्री हैंड ड्रॉइंग एंड एज यू एंटर अहेड दिस लाइन, जैसे ही आप इस लाइन के आगे एंटर करेंगे साथ ही आपने इसको प्रोसीड करना है टुवर्ड्स द इनसाइड, दैट इज द वेल, ठीक है. गॉट इट, डन टिल दिस. आफ्टर दिस प्रोसीड टुवर्ड्स द मिडल, ये इस तरह से इस लाइन की तरफ ले जाओ, सेंटर की तरफ ले जाओ. प्रोसीड द लाइन टुवर्ड्स द सेंटर, ले गए टुवर्ड्स द सेंटर. ज्वाइन इट विद द सेंटर लाइन, जो हमने सेंटर लाइन बनाई थी इसके साथ ज्वाइन करिए एंड इसी लाइन को डार्कन कर दो पूरा ऊपर तक, यहां तक बस, ठीक है. समझ आ गया? आर यू ड्रॉइंग इट साइड बाय साइड? शो मी योर नोटबुक. द थर्ड लास्ट वेंचर. हाँ जी, नाइस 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 नाइस, वेरी गुड. ओके ओके, कंटिन्यू फर्दर. सेम वे यू आर गोइंग टू मेक इट फॉर द राइट साइड, दैट इज द लेफ्ट ऑफ द हार्ट और योर राइट. ओके, सो सेम वे आपने इधर भी बनाना है विद द राउंडेड एजेस, द बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर. एज यू क्रॉस दिस लाइन यू अगेन प्रोड्यूस अ वेल्व एंड देन कमिंग डाउन एंड डाउन टुवर्ड्स द टिप ऑफ दिस. हियर यू विल बी मेकिंग, सॉरी, दिस शुड बी नैरो. ओके, this should be narrow again like this, right. और यहां पे आपने एक डबल लाइन कर देनी है इसके साथ साथ. This is the second line. Getting? This is the shape of the heart. नहीं नहीं, free hand, सब कुछ free hand. Scales तो अपने किट में रख दो वापस. हाँ जी, done. To some extent it's good. हाँ जी, getting? After this, now, further after this, the wall of the heart. जो wall होती है इसकी heart की, it is thin around the upper chambers. बेटा मैंने बोला है अच्छे से सुनते जाओ, कोई point आपने miss किया आपका diagram wrong हो जाएगा, ठीक है. You should keep each and every point in your mind, right? As you are crossing across the upper chambers, it is having the thin wall. Wall thin है, ठीक है, ऐसे चलते जा रहे हैं, wall thin है. लेकिन जब भी आप इस portion से आगे बढ़ेंगे आपको हल्का सा wall मोटा करना पड़ेगा, thick करना पड़ेगा and thickest at the tip. ठीक है, tip पे thickest कर देना, right. Same way from the other side. This is the thin wall around the upper chambers. But as you proceed with the next, you go for the thickening of the wall. This is the wall of the heart. Got it? The wall of the heart. Done? No, no, yes, yes. Banao jaldi se. Why to speak out? Very nice.
Good, good tries, good tries. Very good. The tip of the heart should be pointed. ठीक है, it should not be blunt. It should be pointed. ऐसा point होना चाहिए नीचे की तरफ. ठीक है, ये thickest होती है, इसीलिए हमें left side पे ज्यादा feel होती है, क्योंकि इसमें musculature ज्यादा है और ये muscles जब beat करती हैं तो हमें ज्यादा feel होती है on the left side. ठीक है, we usually say that the heart is present on the left side, but it is not. It is in the center. सेंटर में हार्ट मारा बट टिल्टेड टुवर्ड्स द लेफ्ट. ठीक है, और ये पॉइंटिंग एंड जो है ये लेफ्ट की तरफ है, इसीलिए हमारी हार्ट बीट हमें फील होती है ऑन द लेफ्ट. गॉट इट? हाँ जी, डन. ठीक है, यहां तक समझ आ गया सबको, आई गेस, राइट? नाउ द नेक्स्ट इज, आफ्टर दिस द ब्लड वेसल्स दैट विच आर अरेंज्ड. द ब्लड वेसल नंबर वन, फर्स्ट ब्लड वेसल जो हमने किया है इसमें, that is which is bringing from the lungs to the heart. कौन सा blood vessel था? Very nice. Pulmonary vein. Pulmonary vein opens to this side. ठीक है, ये left के upper chamber के मतलब left corner के corner से खुलती है. That is the pulmonary vein. दो lungs है. हाँ जी, बनानी है, बनाओ बिल्कुल. दो lungs है, दोनों lungs में से एक एक vein जो है वो produce होती है. Pulmonary vein एक्सटेंड करती है लंग्स में से और आके ब्लड पास करती है टुवर्ड्स द लेफ्ट अपर कॉर्नर. गॉट इट? ये डॉट्स जो हैं, दीज आर द ओपनिंग्स टुवर्ड्स द इनर साइड. अंदर वाली साइड पे ओपनिंग्स हैं और ये बाहर पल्मनरी वेन्स. ठीक है, दीज आर द पल्मनरी वेन्स. गॉट इट? गॉट इट? नाउ द ब्लड विल पास ऑन towards the artery, that is the upper chamber. मैं labeling अभी कराऊंगी. उसके बाद ये heart में नीचे जाता है और यहाँ से pump out होके बाहर जाता है. So means what? यहाँ पे भी एक blood vessel इसके साथ associated है. ठीक है, how is that blood vessel associated? Now for this lesson आपने बनाना कैसे? पहले सब लोग इधर देखो, look onto this board please. Online students also look onto the screen. फिर draw करना, time मिलेगा आपको draw करने के लिए. अब ये जो line है आपको नजर आ रही है ऊपर वाली, ठीक है, आपने इसको हाइड करना है. हाइड करने का मतलब क्या है? आपने ब्लड वेसल की लाइन बनानी है, एक इसके आगे आगे से निकलेगी. ठीक है, ब्लड वेसल बना रहे हैं हम, एक लाइन इस लाइन के आगे आगे से निकली और दूसरी लाइन इसी के बैक साइड से निकलेगी, ऐसे, समझ गए? और ये बीच में से हाइड हो जाएगी, मतलब ये आगे है हार्ट की वो वॉल, पीछे रहेगी. पीछे जो रह गया वो आपको नजर नहीं आएगा, है ना? फिर इसको हम इरेज कर देंगे. जितना कुछ इसके बीच में आ गया वो सब कुछ आपने इरेज कर देना है विद द इरेजर. Done. This is the blood vessel. Got it? ठीक है बच्चे, getting or not? This is the opening of the blood vessel. जैसे यहाँ पे openings हैं, वैसे ही opening यहाँ पे भी. ठीक है, line के पास ही रखना इस opening को, बहुत अंदर तक नहीं ले जानी ये वाली blood vessel. ठीक है, लाइन के पास, ये वाली लाइन बनाई ना हमने उसके पास, ये वाली, हाँ वो बीच वाली, जितना कुछ बीच में आ रहा है वो सब इरेज कर दो. इस वेसल के नीचे जो कुछ आता है वो इरेज कर दो, पर अदरवाइज सेप्टम है वहां पे. ठीक है, जो हमने सबसे पहली लाइन बनाई थी उसका मतलब क्या है कि सेप्टम इज देयर, क्योंकि ये ब्लड वेसल उसके ऊपर से निकल गया, आगे से निकल गया, इसलिए हमें वो नजर नहीं आ रहा. ठीक है, We can't possibly see it from the front side क्योंकि वो पीछे है, इस ब्लड वेसल के पीछे है. ठीक है, बन गया? वेरी नाइस. नहीं नहीं अभी तो बहुत कुछ है. हाँ जी, ये क्लियर हुआ? हाँ ठीक है, लाइन्स बीच वाली रेज कर दो, जो उसके नीचे नीचे आ रहे हैं वो सभी रेज कर दो. सिमिलर वे में नाउ लुक ऑन प्लीज अगेन बैक टू द स्क्रीन्स, टू द बोर्ड, ऑल ऑफ यू प्लीज लुक हियर. Now this is the heart. Let us say ये मेरा fist जो है वो मेरा heart है. ठीक है, अब इस चक्कर में अब हमने अगर इसको cross sect किया तो हमारा ये वाला blood vessel हमारे lower right chamber से, sorry lower left chamber से arise हुआ, ऐसे है ना, ऐसे ही लोग कर रहे हैं ना, ऐसे निकला पीछे चला गया. ठीक है, lower left chamber से arise हुआ, ऐसे back side चला गया, पीछे जाके ये बाद में branches produce करेगा और सारे body organs में अपनी branches भेजेगा. अब दूसरा वाला जो ब्लड वेसल है जो इस साइड से लेके जाएगा वो आगे से नहीं बल्कि पीछे से अराइज हो रहा है. ठीक है, अब मेरी फिंगर इस फिस्ट के पीछे है, आपको नजर आ रही है? नहीं, ऐसे ही हमारा ब्लड वेसल वो नजर नहीं आएगा.
लेकिन जब वो राइज हो गया, अब फिंगर नजर आ रही है, ठीक है, जब भी वो राइज हो गया हार्ट के ऊपर तब वो आपको नजर आ रही है, ठीक है। सो ऐसे ही अब आपने यहाँ पे बनाना है, द ब्लड वेसल इज नॉट विजिबल बट वी हैव टू ड्रॉ इट, एंड व्हेन वी विल बी ड्रॉइंग इट, इट विल नॉट बी विद द सॉलिड लाइन्स, इट विल बी विद द डॉटेड लाइन्स, गेटिंग। सो दिस इज द डॉटेड लाइन्स के साथ आपने ये वेसल जो है, ब्लड वेसल जो है वो बनाना है, लेकिन बिल्कुल इसके साथ साथ इस तरह से इसके बैक साइड पे प्रेजेंट है ये, समझ आया? ये डॉटेड लाइन क्यों बना रही हूं मैं? हाँ जी एनीवन, वो पीछे है, ठीक है, हार्ट आगे है और ब्लड वेसल पीछे से राइज हो रहा है, ठीक है, इसीलिए हमें नजर नहीं आ रहा, पर हमने पोजीशन बताना, और जैसे ही हमें बाहर की तरफ ये नजर आएगा, देयर वी विल बी मेकिंग द सॉलिड लाइंस लाइक दिस, ओके। ये इसके साथ कंटिन्यू करो और इसके साथ ये कंटिन्यू करो, एंड हेंस इट इज द अगेन फॉर द टू ऑफ द लंग्स दो ब्लड वेसल बनेंगे, दैट आर द पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है जी, गेटिंग इट, नाइस, बन गया, इतना बन गया, बी क्विक, draw it, I have to go through your diagrams, after this I'll be also looking onto your notebooks, साथ साथ बनाते रहो, very nice, good good good, nice, हाँ जी, shall I continue, done with this, इतना बन गया, now next is एक blood vessel हमारा रह गया, चार थे ना हमने अभी पढ़े, कौन कौन से पढ़े थे, pulmonary vein, pulmonary artery, aorta, और फोर्थ वेना कावा कहाँ है, दैट इज टुवर्ड्स द अपर राइट चैम्बर, है ना, राइट में हमेशा रिसीव होना है ब्लड, ठीक है, सो दिस इज प्रेजेंट द टू वेना कावा आर देयर, जो हार्ट है हमारा वो लंग्स के बीच में है ना, दैट इज इन द चेस्ट कैविटी, हार्ट के ऊपर वाले सारे ऑर्गन्स में से ब्लड को रिसीव करने के लिए सुपीरियर वेना कावा इज देयर, और हार्ट के नीचे वाले सारे ऑर्गन्स में से ब्लड रिसीव करने के लिए इंफीरियर वेना कावा इज देयर, ओके, सो दो वेना कावा हमने बनाने हैं, दिस इज वन वेना कावा विच ओपन्स एग्जैक्टली एट दिस लाइन, ये देखो इसके साथ की लाइन पे बनाना है आपने, ना अंदर ना बाहर, बिल्कुल इसके साथ मैच करते हुए, ठीक है, और दूसरा जो है इंफीरियर यानी हार्ट के नीचे वाले जो बॉडी ऑर्गन्स हैं उनमें से ब्लड वेसल लेने के लिए, ब्लड को लेने के लिए वो वाला ब्लड वेसल है इंफीरियर वेना कावा, वो कहाँ बनाना है, देखो इधर बेटा, यहाँ देखो बोर्ड पे देखो प्लीज, ये लाइन आपने बनाई है, यहां से आपने वाल्व शुरू किया था, है ना, ये वाला वाल्व, ठीक है, इस लाइन से पहले यहाँ पे कहीं पे आपने ये ब्लड वेसल खत्म करना है, इस लाइन से पहले ये खत्म करना है, क्योंकि हमें अपर चैम्बर में भेजना है, लोअर में नहीं भेजना, ठीक है, और इसको नीचे की तरफ पॉइंटिंग बनाना है अपने, नीचे की तरफ मतलब ये लोअर ऑर्गन से उठा रहा है ब्लड, ठीक है, ये हार्ट के ऊपर वाले ऑर्गन्स जैसे कि हमारा फेस है, हमारी ब्रेन है ना, ये सारे ऑर्गन्स में से उठा के ला रहा है ब्लड को, कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड, ठीक है, और ये हमारे लोअर ऑर्गन्स में से, किडनीज है, स्टमक है, लेग्स है, फीट है, ये सब, ठीक है, गेटिंग डन, नाउ द लास्ट थिंग टू मेड इज, आप लोगों ने अभी एक बॉक्स बनाया था हार्ट में और मैंने ये सेप्टम बनाया, सेप्टम बन गया हमारा, ठीक है, एक मैंने बनाए थे बीच में ऐसे गेट्स बनाए थे ना, वो वन साइड गेट नजर आ रहा है, सेकंड साइड गेट के लिए ये लाइन को यूज करेंगे जो हमने रफ लाइन बनाई है, इसी रफ लाइन से अपने ये वाल्व प्रोड्यूस करना है, पर वो इतना अंदर तक उसको क्लोज भी नहीं कर देना और बहुत ब्रॉड दूर भी नहीं रखना, ठीक है, आपने ये वाल्व को इस तरह से पॉइंटिंग नीचे बनाना है, होंगे ये पास पास, ना तो पूरी तरह से क्लोज ना ये पूरी तरह से दूर, ठीक है, After making this, you can erase this line. अब ये line को erase करो. You are done with the purpose of this line. Similarly, from the other end, you will be drawing another valve. ठीक है? So इसी तरह आपने ये valves को भी पास पास रखना है. बहुत दूर नहीं, बहुत पास नहीं. जोड़ने नहीं है, बिल्कुल बंद नहीं कर देने. ठीक है? So this is the valve. Done. These are the valves. हाँ जी, the drawing part is done. Are you done with the drawing portion? Yes.
Nice. Good. Anji. So shall we start with the labeling now? Complete the drawing portion, Padapat. Good. Good, good, good. Sorry. शेप इज नॉट गुड. ये क्यों अटैच कर दी आपस में? मैंने अटैच करी थी, मैंने उसके बीच में से निकाली. बेटा ये वाला ब्लड वेसल अलग है और ये वाला अलग है. देखो मैंने अटैच किए हैं, नहीं ना किए, फिर आप क्यों अटैच कर रहे हो? साइलेंस. ये क्या बनाया? साइलेंस. चलो अच्छा, डोंट शाउट. Shall we start with the labeling now? This is the left side of the heart. Okay, the upper chambers of the heart, they are called as auricles or atria or atrium. ठीक है, क्योंकि ये left side है तो हम इसको नाम देंगे as left auricle. Auricle, A U R I C L E. This is the left auricle. Or called as atria or called as atrium. ठीक है, ये सारे नाम इसी चैम्बर के हैं, अपर चैम्बर के. क्योंकि ये लेफ्ट में है तो हमने लेफ्ट का नाम याद रखना है. लेफ्ट ऑरिकल बोलो, लेफ्ट एट्रिया, लेफ्ट एट्रियम, जो मर्जी इसका नाम होगा. ठीक है, क्लियर. द लोअर चैम्बर्स आर कॉल्ड एज वेंट्रिकल्स. दिस इज द लेफ्ट साइड. So we call this as left ventricle. This has only one name, that is the ventricle. Left ventricle. Done. हाँ जी, ये बीच में जो valves हैं on the left side, these valves are called as the bicuspid valves. The valves on the left side are called as bicuspid valves. Bicuspid, C-U-S-P-I-D. Coming to the right side, this is the, what is the name? Very nice. Very good. Right ventricle. The upper chamber, this is the right auricle. This is right auricle. Usually we use the term auricle. Okay. Atria, atrium can also be used occasionally. These valves, they are the tricuspid valves, not the bicuspid. Bicuspid are there on the left side. Tricuspid are on the right side. So this is a tricuspid valve. Done. Okay. The line in between, that is a partition of the heart dividing into left and the right side. This is called as, क्या कहते हैं, मैंने बताया था पहले, septum. Very nice, good students. So this is septum. Septum. The wall of the heart, पूरा का पूरा wall, ये सारा का सारा wall. The wall of the heart is called as pericardium. What is the wall of the heart? Pericardium. Now coming to the blood vessels. The blood vessel, this one is called as pulmonary vein. Very nice. This is pulmonary vein. This is pulmonary artery. Very good. Pulmonary artery. Pulmonary term जो होती है ना, वो lungs के साथ associated होता है. ठीक है, lungs के लिए हम doctoral language में pulmonary बोलते हैं. This blood vessel is called vena cava, but ऊपर से organs में से ला रहा है, so this is superior. Super नहीं, superior. Superior vena cava. हाँ जी, नीचे वाला, दिस वन इज कॉल्ड एज अ इंफीरियर वेना कावा. दिस इज
inferior vena cava. Inferior vena cava, superior vena cava. Right? One is left. What is the name to this? Aorta. This is aorta. Aorta is the main artery of your body. जो एक मेन आर्टरी है, जो एक मेजर आर्टरी, सबसे बड़ी और सबसे मेन आर्टरी जो है, दैट इज द आयोटा. सो दिस एक्ट्स एज अ मेन आर्टरी एंड द वेना कावा, वो सुपीरियर हो या इंफीरियर हो, बट वेना कावा दैट एक्ट्स एज अ मेन वेन. द वेना कावा एक्ट्स एज द मेन वेन. द मेजर वेन ऑफ योर बॉडी इज द वेना कावा एंड द मेजर आर्टरी ऑफ योर बॉडी इज द aorta. Yes, so this is your labeling is done and the diagram of the heart is done. Any question, any doubt to anyone, online students? Yes, anybody? Your time is also over. If you have any doubt, you can please ask me.